अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। तो चलिए आइए आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो यार बाइक की ना, ये देखें, बाइक का ना टायर ख़राब हो चुका है। क्योंकि आप जब हवा भरवाते जाएँ तो बस एक दिन चलता है, फिर दोबारा फिर टायर वापस बैठ जाता है। तो ये बहुत ज़्यादा मुश्किल पेश आ रही है बाइक चलाते वक्त। तो इसलिए कहीं बाहर आना जाना होता है तो बार बार हवा निकल जाती है। तो मैंने सोचा चलें आज टायर चेंज करवाते हैं। ये देखें जामी भी मेरे साथ है। तो अब हम चलते हैं बाइक का टायर चेंज करवाने। तो चलिए हम आपको अपने साथ लेके चलते हैं। गाइस हम अब निकल चुके हैं बाइक का टायर डलवाने के लिए। ये देखिए बहुत यानी कि दुश्वारी हो रही है मोटरसाइकिल चलाने में। सारा टायर बार बार बैठ जाता है। हवा जब निकल जाए तो बंदा बाइक कैसे चलाए फिर। तो फिर अब हम हमने जा सोचा रहे है हैं। कि इसका टायर चेंज करवाते हैं, और ताकि फिर बिल्कुल टायर नया डाल जाएगा तो फिर बाइक मसला नहीं करेगी। फिर हमने अगले इतवार नेक्स्ट इतवार कब जाना है, कहाँ पे बोला। तो भाइयों पहुंच चुके हैं दुकान पे, और अब हमने टायर ख़रीद लिया है। ये देखें जामी चेक कर रहा है टायर। तो ये देखें ये टायर है, और ये हम आए हैं हाफिज़ होंडा सेंटर पे। तो काफ़ी बड़ी दुकान है, यहाँ से हर किस्म का सामान मिल सकता है। तो आप भी यहाँ आएँ और अपनी मोटरसाइकिल का जो भी आपने सामान लेना हो आप यहाँ से खरीद सकते हैं। तो अब लेते हैं टायर और फिर चलेंगे टायर डलवाने। चलते हैं जी। तो भाइयों टायर लेके आप जा रहे हैं शॉप पे बाइकों वाली, जहाँ से डलवाएंगे टायर और फिर हमारी बाइक एकदम हो जाएगी मस्त। यार दुकान पे पहुंचे हैं तो दुकान ही बंद है। ये देखें ताला लगा हुआ है। तो फिर अब जाना पड़ेगा घर, फिर थोड़ी देर तक आते हैं, फिर दुकान खुल जाएगी, फिर डलवा लेंगे हम टायर। तो अब जा रहे हैं हम घर। जामी साहब टायर की अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। जामी साहब ध्यान से ज़रा, अंदर से कोई चीज़ ना निकल आए। जी तो भाइयों मैं आया था ऊपर, तो मैंने देखा कि पौधे यार बिल्कुल सूखे हुए हैं। ये देखें सूख गए हैं पौधे, पानी नहीं दिया इनको। तो मैंने कहा चलो यार पौधों को पानी देते हैं। चलें जी। तो भाइयों अब देते हैं पौधों को पानी। पानी इनके लिए बहुत ज़रूरी है। पानी देंगे तो ये ज़िंदा रहेंगे। पहुंच चुका हूँ दुकान पे टायर डलवाने। ये देखें काम हो रहा है। ये खड़ी हमारी बाइक, टायर चेंज करवा रहे हैं। बस फिर टायर चेंज हो जाएगा तो हमारी बाइक हो जाएगी बिल्कुल ठीक। जी तो भाइयों फाइनली पहुंच चुके हैं हम शादी हाल। मैंने पहले बताया नहीं कि मैंने कहा चलो उधर जाके ही आप बात करेंगे। तो अब हम आ चुके हैं शादी हाल के बाहर खड़े हैं। तो आओ चलें फिर अंदर चलें। चलो फिर अंदर चलते हैं। आ जाओ।
चौधरी हाल बाकी है बहुत हाँ पहले हाल तो दिखाएं। ये रहा चौधरी चौधरी है तो फिर चौधरी यार गई हाल है हैं? चलो अंदर चलें। हम जा रहे हैं अंदर से। जी तो भाइयों उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा व्लॉग पसंद आया होगा। अभी शादी हाल में ही है, अभी घर नहीं गए क्योंकि उस्मान ने जाना है गाँव। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करते रहें। और मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।